Dear students, myself Dr. Rava Srivastava. I'll teach you the paper Plant Physiology. This paper consists of four units. First is water relation in plants. Second is photosynthesis. Third one is respiration. And the fourth unit is elements in plants, that is microelements, macroelements, their role and deficiency symptom. Books concerned for this paper are Plant Physiology by S.K. Verma, Plant Physiology by H.N. Srivastava, Plant Physiology for V. Verma, and for some topics you can concern Introductory Plant Physiology by Nogal and Fritz. The plant physiology, the word physiology means functioning. Internal functioning. Plant physiology means internal functioning of the plant system. So in this paper, you will read the internal functioning of the plant system. And firstly, I'll deal with you photosynthesis, because this is a big topic, and as far as it is the sole topic, you can see the sole topic of this paper. Photosynthesis. Photo means light. You know the photo means light and synthesis means manufacture. Actually, in presence of light, what is manufactured in the plant, that is photosynthesis. But for this process, besides the light, there are some other things which is also required for the manufacturing of food by the plant, and they are the free atmospheric carbon dioxide, water, and the green plants, that means the chlorophyll, or you can say the photosynthetic pigment. In this process, this is the process of photosynthesis is defined as the synthesis of food, that is in the form of carbohydrate, by green plants with the help of carbon dioxide and water molecule with the release of oxygen. And this definition is the old one. Nowadays, the definition is somewhat changed, and it is the conversion of radiant energy into the form of chemical energy. The process of photosynthesis consists of two phases. This process is very big process. Actually, what happens are in very simple terms, you can say in this process, actually what happens, the free atmospheric carbon dioxide is fixed into the form of carbohydrate in plants. That is the simple form of this, you people know. But behind this, there are a lot of steps, lot of processes, and lot of metabolism takes place. And all these processes in the plants is divided into two phases. The first one is light phase, and the second one is the light independent phase. The first phase, which is light phase, is also known as the light dependent phase. For this phase, light is necessary, or you can say in absence of light, this phase cannot take place. And light independent phase, for this phase, light is not necessary, or this phase can take place in presence of light or in absence of light also. The question is that what processes or what steps occur in this light dependent phase or in light independent phase. In light dependent phases, there are five steps. The first is absorption of, the main purpose is absorption of light quanta, that is in the form of photon, by photosynthetic pigments. And the second step is that migration of these light quanta to the reaction center. And the third step is formation of energy power, that is ATP, adenosine triphosphate. And the fourth step is that the formation of reducing power, that is NADPH2. And the fifth step is that dehydrogenation of water molecule and release of oxygen, or hydrolysis of water molecule and release of oxygen. All these five steps that occurs in the presence of light. So
This is known as the light dependent phase. In absence of light, these steps doesn't occur. And the second step is that is the light independent phase, in which free atmospheric carbon dioxide is fixed into the form of carbohydrate. For that process, light is not necessary. So that it is also called as light independent phase. This is the basic concept, or the main, or you can say this is the main steps or main process that occurs in the photosynthesis. Now we will go in detail in this light phase or dark phase. Now we come to the light phase. That is, first step of this is the absorption of light quanta. That is the light phase of the photosynthesis process. The first step of light phase is, that is the absorption of light quanta. The question is that who absorbs this light quanta? Sabke samne ye prashn hai ki प्लांट्स में ऐसा क्या होता है जो कि लाइट एनर्जी को अब्सॉर्ब कर लेता है, जो बाकी सारी किसी भी लिविंग ऑर्गेनिज्म में नहीं है. लाइट क्वांटा अब्सॉर्ब करने के लिए फोटोसिंथेटिक पिगमेंट्स जो होते हैं, जो प्रेजेंट होते हैं प्लांट्स में, वो अब्सॉर्ब कर लेते हैं लाइट क्वांटा को. और ये फोटोसिंथेटिक पिगमेंट्स जो हैं, दे आर ऑफ डिफरेंट टाइप्स, दैट इज क्लोरोफिल्स, क्लोरोफिल मॉलिक्यूल्स, कैरोटीनॉइड मॉलिक्यूल्स एंड फाइकोबिलिंस. क्लोरोफिल मॉलिक्यूल्स जो होते हैं वो डिफरेंट टाइप्स के हैं, कई तरीके के होते हैं. दैट इज क्लोरोफिल ए, बी, सी, डी एंड ई. अमंग दैम ओनली द क्लोरोफिल ए मॉलिक्यूल इज द यूनिवर्सल पिगमेंट. इन सब में सिर्फ क्लोरोफिल ए मॉलिक्यूल जो है वो यूनिवर्सल पिगमेंट है, क्योंकि ये सारे ग्रीन प्लांट्स में मौजूद होता है, प्रेजेंट होता है. क्लोरोफिल बी इज रिस्ट्रिक्टेड टू higher plants and some classes of algae and some other classes of plants. And C is restricted to some different class, D is restricted to different class, and E is restricted to some class of the plant. Carotenoids, ये include करता है carotenes और xanthophyll को, और ये भी photosynthetic pigment है, ये भी light energy को absorb करता है. And phycobilins, जो कि restricted होता है कुछ red algae में and blue green algae में पाया जाता है, ये भी लाइट एनर्जी को एब्जॉर्ब करता है. अब ये क्वेश्चन होता है कि जो लाइट एनर्जी प्रेजेंट होती है, ये डिफरेंट वेवलेंथ्स ऑफ लाइट जो है हमारे लाइट इस पूरे सिस्टम में प्रेजेंट होता है, लेकिन इनमें से कौन सा लाइट एनर्जी है, कौन से वेवलेंथ की लाइट है जिसको कि ये फोटोसिंथेटिक पिगमेंट एब्जॉर्ब करते हैं. जिस लाइट एनर्जी या जिस वेवलेंथ की लाइट एनर्जी को ये फोटोसिंथेटिक पिगमेंट्स एब्जॉर्ब कर लेते हैं, उन लाइट एनर्जी को या उस वेवलेंथ के लाइट को हम लोग कहते हैं फोटो एक्टिव रेडिएशन. दैट इज नोन एज द फोटो एक्टिव रेडिएशन. और ये जो है इसका रेंज जो होता है 4000 आर्मस्ट्रॉन्ग से लेके 7000 आर्मस्ट्रॉन्ग, या यूं कहिए कि 400 एनएम से लेके 700 एनएम की लाइट जो होता है जिसको कि फोटोसिंथेटिक पिगमेंट्स एब्जॉर्ब करते हैं. लेकिन इस 4000 आर्मस्ट्रॉन्ग से जो लो वेवलेंथ की लाइट होती है उसको हम लोग कहते हैं यूवी लाइट, अल्ट्रावायलेट रेडिएशन. ये यूवी लाइट जो होती है इसकी वेवलेंथ बहुत कम होती है, लेकिन इनकी एनर्जी जो होती है ज़्यादा होती है. जैसा कि हम जानते हैं कि एनर्जी और वेवलेंथ जो है एक दूसरे के इन्वर्सली प्रोपोर्शनल है. जैसे जैसे वेवलेंथ कम होगी उस लाइट की एनर्जी बढ़ जाएगी, और वेवलेंथ यदि ज़्यादा होती है तो उनकी एनर्जी कम होती है. चूंकि यूवी लाइट की वेवलेंथ बहुत कम है, यानी 4000 से कम के वेवलेंथ की लाइट जो होती है यूवी लाइट होती है, तो ये इनके पास एनर्जी बहुत ज़्यादा होती है. इसी वजह से कहा जाता है कि यूवी लाइट दैट इज इंजूरियस फॉर द हेल्थ एंड इट इजिली पेनेट्रेट्स इन स्किन एंड कॉजेज एंड डैमेजेज द डीएनए एंड कॉजेज द कैंसर, जैसा आप जानते हैं. और उसके बाद 4000 और से 7000 आर्मस्ट्रॉन्ग की लाइट जो होती है, जिसे कि हम कहते हैं फोटोसिंथेटिक एक्टिव रेडिएशन, इट इज आल्सो नोन एज द विजिबल लाइट. एंड क्लोरोफिल, अब ये होता है कि क्लोरोफिल ए मॉलिक्यूल्स और जितने भी फोटोसिंथेटिक पिगमेंट्स हैं, हर पिगमेंट जो है एक पर्टिकुलर वेवलेंथ लाइट की लाइट को ही मैक्सिमम एब्जॉर्ब करता है. उनका मैक्सिमम एब्जॉर्प्शन होता है वो एक पर्टिकुलर वेवलेंथ की लाइट है.
क्लोरोफिल ए का मैक्सिमम एब्जॉर्प्शन 670 to 680 है, क्लोरोफिल बी का 645 है, कैरोटीनॉइड्स का 480 to 485 है, फाइको बैलेंस में फाइकोसाइनिन फाइकोएरिथ्रिन है, फाइकोसाइनिन का 618 है एंड फाइकोएरिथ्रिन का दिस इज 576 है। इस तरीके के डिफरेंट वेवलेंस की लाइट जो है जिनका के ये जो फोटोसिंथेटिक पिगमेंट्स हैं उनका मैक्सिमम एब्जॉर्प्शन इस पे होता है। अब ये होता है कि ये जो वेवलेंथ की ये जो फोटोसिंथेटिक पिगमेंट्स हैं ये लाइट एनर्जी को एब्जॉर्ब तो कर लेते हैं, अब एब्जॉर्ब करके ये करे क्या, इनका दूसरा स्टेप होता है, इन सारे जो फोटोसिंथेटिक पिगमेंट्स हैं वो डिफरेंट जगह प्रेजेंट होते हैं, वहां से वो लाइट एनर्जी एब्जॉर्ब करते हैं, फिर ये क्या करते हैं इस लाइट एनर्जी को एब्जॉर्ब करके ये कहाँ पहुंचाते हैं, रिएक्शन सेंटर में। द सेकेंड स्टेप इज दैट माइग्रेशन ऑफ दिस लाइट क्वांटा टू द रिएक्शन सेंटर। आपके सामने ये क्वेश्चन आता है कि सारी प्रोसेस जो कि शुरू में एक चीजें होनी थी ये पूरे प्लांट में कहाँ हो रहा है, ये पूरी प्रोसेस प्लांट में कहाँ हो रहा है, किस जगह हो रहा है, ये आपके इमेजिनेशन में वो पिक्चर आनी चाहिए कि ये जो स्टेप हो रहा है ये प्लांट में हम लीफ देख रहे हैं, स्टेम देख रहे हैं, रूट देख रहे हैं, ये लीफ में भी हो रहा है, जैसे कहते हैं लीफ आर ग्रीन्स एंड फोटोसिंथेसिस प्रोसेस अकर्स इन द ग्रीन पार्ट ऑफ द प्लांट दैट इज मोस्टली इन द लीव्स, तो लीफ में कहाँ है, ये सेल में हो रहा है तो सेल में कहाँ है। यदि आपके पास सामने जब लीफ आप देखते हो तो आपके सामने एक पिक्चर आती है सेल की, जब सेल की पिक्चर आती है तो उसमें आपके सामने एक पिक्चर आनी चाहिए डिफरेंट ऑर्गेनल्स ऑफ द सेल, जब आप वहां आते हैं तो आपके सामने पिक्चर आती है क्लोरोप्लास्ट की, क्लोरोप्लास्ट जो कि केवल ग्रीन प्लांट्स में प्रेजेंट होता है और कहीं नहीं प्रेजेंट होता है, इट इज द सोल ऑर्गेनल विच इज रिस्पॉन्सिबल फॉर द प्रोसेस ऑफ फोटोसिंथेसिस। ये ऑर्गेनेल है क्लोरोप्लास्ट जो कि पूरे फोटोसिंथेसिस की प्रोसेस के लिए ये क्या है, रिस्पॉन्सिबल है, फोटोसिंथेसिस की प्रोसेस इसी में होती है। चूंकि यूकेरियोट्स ऑर्गेनिज्म में चूंकि मेम्ब्रेन बाउंड ऑर्गेनेल होता है इसलिए क्लोरोप्लास्ट जैसा स्ट्रक्चर पाया जाता है, लेकिन जब प्रोकैरियोटिक ऑर्गेनिज्म जहां बैक्टीरिया की बात करते हैं तो वहां पे ये क्लोरोप्लास्ट चूंकि वहां पे कोई मेम्ब्रेन बाउंड ऑर्गेनल्स नहीं होता है इसलिए ये प्रोसेस यहाँ पे लैमेलाइक स्ट्रक्चर्स में होता है। वहां पे अब होता है कि क्लोरोप्लास्ट एक स्ट्रक्चर है, वो उस क्लोरोप्लास्ट के स्ट्रक्चर में ये प्रोसेस जो लाइट रिएक्शन की प्रोसेस कहाँ है, तो आप क्लोरोप्लास्ट के स्ट्रक्चर को देखते हैं और फिर हम ये देखते हैं कि ये लाइट फेज जो है उस क्लोरोप्लास्ट में कहाँ होता है और ये डार्क फेज जो लाइट इंडिपेंडेंट फेज है वो क्लोरोप्लास्ट के किस पोर्शन में वो प्रोसेस हो रही है। Occurs in the structure in the organelles known as chloroplast which is responsible for the total process of photosynthesis. Now we come to the structure of chloroplast to know where this process light dependent phase and where the light independent phase occurs. अब हम आते हैं chloroplast structure के पास। ये chloroplast structure जो है eukaryotic cells में ये membrane bound organelle के form में होता है, जबकि प्रोकैरियोटिक सेल में ये लैमेली के फॉर्म में होता है। यूकैरियोटिक ऑर्गेनिज्म में सॉरी यूकैरियोटिक सेल में ये क्लोरोप्लास्ट जो है डबल मेम्ब्रेन बाउंड है, दिस इज आउटर मेम्ब्रेन और इनर मेम्ब्रेन, और ग्राउंड सब्सटेंस होता है जिसे कि हम स्ट्रोमा कहते हैं, और यहाँ पे जो लाइट डिपेंडेंट फेज की जो प्रोसेस होती है वो ग्रैनम में होती है। ये ग्रैनम जो होता है ग्रैनम इज द स्टैक्स ऑफ थायलाकॉइड, कई सारे थायलाकॉइड्स एक ऊपर एक दूसरे के ऊपर प्रेजेंट होते हैं और एक स्टैक्स बनाते हैं जो कि ग्रैनम कहलाता है, और ये ग्रैनम एक दूसरे से इंटरकनेक्टेड होते हैं, नोन एज दिस इज नोन एज स्ट्रोमा थायलाकॉइड। यहाँ पे फ्रेट भी प्रेजेंट होता है और ये सबसे जानने वाली चीज है क्लोरोप्लास्ट के पास अपना ओन डीएनए और आरएनए होता है जो कि इनका अपना अपना इनका जो है क्लोरोप्लास्ट का जो है ऑटोनॉमी चलती है क्योंकि इनका अपना डीएनए है, ये इनका अपना प्रोटीन बनता है और ये अपनी बॉडी जो है अपनी खुद से इनका रेप्लिकेशन चलता रहता है। अब हम ये आते हैं कि जो लाइट डिपेंडेंट फेज होता है वो इस ग्रैनम में प्रेजेंट होता है और लाइट इंडिपेंडेंट फेज दैट इज द फिक्सेशन ऑफ CO2 वो इस स्ट्रोमा मॉलिक्यूल में होता है।
अब ये जो पहला स्टेप हम आपसे बात कर रहे थे लाइट डिपेंडेंट फेज का, एब्जॉर्प्शन ऑफ लाइट क्वांटा, वो फोटोसिंथेटिक पिगमेंट जो होते हैं क्लोरोफिल मॉलिक्यूल्स, कैरोटीनॉइड मॉलिक्यूल्स, फाइकोबिलिन मॉलिक्यूल्स, वो इनको एब्जॉर्ब करके, एब्जॉर्ब करने के बाद वो कहाँ ले जाते हैं, रिएक्शन सेंटर्स होते हैं वहाँ, ये सारे जो रेडिएंट एनर्जी होती है उनको वो वहाँ पे माइग्रेट करते हैं। ये रिएक्शन सेंटर्स जो होते हैं इस ग्रैनम में प्रेजेंट होते हैं इन द फॉर्म ऑफ फोटो सिस्टम्स। यहाँ पे दो तरीके का फोटो सिस्टम है, फोटो सिस्टम वन विच इज नोन एज द P700 एंड फोटो सिस्टम टू विच इज नोन एज द P680। बोथ आर इंटरकनेक्टेड विद डिफरेंट टाइप्स ऑफ कैरियर्स एंड दे आर प्रेजेंट इन दिस ग्रैनम।